Hello friends, I have created a video for those who are planning to prepare for UPSC Civil Services examination or basically IAS ke exam ke liye jo log prepare karne ki soch rahe hain. I have created a video, very small crisp video for that, taking relevant questions only, answering relevant points only and not drifting here and there. So the thing is, basically when you think of taking such an exam, many questions pop up in your exam, in your mind, that whether to go for coaching or which coaching to go for civil services examination, or if yes, when to take the coaching, at which stage of your preparation, or after you have read NCERTs or basic books or not, or directly you should enroll yourself with any coaching institutes, or the moment you have decided to take the UPSC Civil Services examination, there and then itself you should enroll yourself. Can you prepare from your home for UPSC IAS examination? Kya ghar baithe UPSC ki taiyari ho sakti hai? Ye sare questions hain. Do you really need to come to New Delhi or to any other preparation hub, if there is any other, for preparing for UPSC IAS examination? Do you need to resign your job to prepare for IAS? These are the dilemmas that pop up in one's mind the moment one decides for appearing for UPSC examination. Examination structure ki jo baat hai, ki pattern kya hai, uske liye I will create another video. First answer these questions one by one. Whether to go for coaching or not, it is a very subjective decision, very individual kind of call that you have to take. It depends upon basically where you are residing, how much time do you have, how much exposure you have taken at your college level. So I am basically giving you the pointers, exposure that you have taken or not, or whether you have been reading the newspaper, how are your writing skills, which academic background do you belong to. many things are there. Or above all, another question is, since coaching is very expensive, 1.5 to 2 lakhs rupees, 2 lakh rupees is there, the fees of the coaching, duration is 6 to 7 months, if you have the requisite number of age, money, time, everything you have, then you can decide whether you want to take coaching or not. Coachings scattered ho gayi hai, jaise Delhi mein hai, fir uske baad north region mein various capital cities mein bhi hai, south region mein bhi capital cities are also providing various prominent coaching institutes are emerging, not only in Delhi but regional coaching institutes bhi hain. So Delhi ko central mein rakhte hue, agar Delhi ki baat kare, Delhi is quite expensive, so in that sense ek expenses ka bhi ek factor aa jata hai. And secondly, time factor aa jata hai. Most important factor that I feel is whether, having gone through the entire pain of relocating yourself to an altogether new place called Delhi, or ye fees ka pain sab kuch leke, whether it is really worthwhile to go for coaching or not. Mujhe mera personal opinion ye rehta hai ki ek to personal call hai, uske baad mein इस एग्जाम में ऐसा कुछ नहीं है दैट यू कैन नॉट प्रिपेयर ऑन योर ओन. बेसिकली जैसे IIT का एग्जाम होता है, दे टेल यू शॉर्टकट्स. UPSC में ऐसा कुछ नहीं है कि कोचिंग इंस्टीट्यूट्स में आपको शॉर्टकट्स बताए जाएंगे. NCERTs एक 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 रेसिपी है जिसके थ्रू आपको जाना ही जाना है. टाइम कितना लगेगा, कम लगेगा कोचिंग लेने से, ज़्यादा लगेगा, दैट डिपेंड्स एंटायरली अपॉन यू. मैनी पीपल हु हैव पास्ड, लाइक मिस्टर गौरव अग्रवाल विद फर्स्ट रैंक, ही डिड नॉट फील, ही फेल्ट बैड हैविंग एनरोल्ड हिमसेल्फ विद कोचिंग इंस्टीट्यूट. सिमिलरली देर आर अदर टॉपर्स हु फेल्ट इट वॉज गुड फॉर देम टू हैव टेकन द कोचिंग फॉर UPSC. सो इट इज़ प्योरली a subjective, your own individual decision it has to be, but I'm clearing certain myths. If you think your concepts will get cleared, internet ka zamana hai, google out everything you want, many blogs are there, many websites are there which are coming out in a quite productive way for you guys, for students who want to prepare on their own. Aur even ki jo log coaching le rahe hain wo bhi in websites ko refer karte hain. Aur दिल्ली आने के और जो रीजंस, मिथ्स हो सकते हैं कि न्यूज़पेपर, मैगजीन्स वहाँ पे नहीं मिलती थी पहले, अब इंटरनेट का ज़माना है, फ्रंटलाइन, EPW, यू नेम एनी मैगजीन एंड इट इज़ देयर. हिंदू की वेबसाइट है ऑनलाइन, इट गेट्स अपडेटेड रेगुलरली, और इवन यू कैन सब्सक्राइब टू ई कॉपी बाय जस्ट पेइंग रुपीज़, 200-300 रुपीज़ ऑन अ मंथली बेसिस. अगर आपके एरिया में ऑनलाइन कॉपी UPSC, हार्ड कॉपी UPSC का नहीं आता है, तो आप ऑनलाइन रीड कर सकते हैं. और वेरियस ब्लॉग्स आर देयर हु अपलोड ऑन फ्री ऑफ कॉस्ट, द डेली हिंदू न्यूज़पेपर, द इंडियन एक्सप्रेस और अदर न्यूज़पेपर्स, हिंदी के जनसत्ता एंड अदर, विच आर रिक्वायर्ड फॉर यू टू रिमेन अपडेटेड विद करंट अफेयर्स. और कई सारे यूट्यूब पे वीडियोस अपलोड होते रहते हैं इसकी हेल्प के लिए.
सो वो फैक्टर कि आपको कोचिंग, पॉइंट नंबर वन इज कि आपको कोचिंग टेक्निकली हेल्प करेगा। टेक्निकली इसमें कुछ आईआईटी या कैट के एग्जाम जैसा होता नहीं है कि जो कि आपको कोई फंडा दे देगा, फंडास देगा, फंडामेंटल्स क्लियर हो जाएंगे यहाँ पे, ऐसा कुछ नहीं है। सर्टेन टेक्निकल एरियाज आर देयर, जैसे ज्योग्राफी है, उसके लिए इफ़ यू थिंक कि इट विल हेल्प यू, तो ज्योग्राफी के भी काफ़ी वेब पोर्टल्स हैं जो इसमें हेल्प करते हैं आपको। ज्योग्राफी के वीडियोज़ वहाँ पर अवेलेबल हैं, और ज्योग्राफी भी कुछ ऐसा टेक्निकल नहीं पूछती यूपीएससी। ऑल यू नीड टू डू इज़ यू नीड टू रिमेन अब्रेस्ट विद द लेटेस्ट हैपनिंग्स इन ज्योग्राफी। प्लेसेस कहाँ पे हैं, ऑक्सफोर्ड का एटलस आता है और भी ओरिएंट ब्लैक स्वैन का एटलस आता है, दीज ऑल आर देयर। इसके अलावा अगर आपको फिर भी लगता है कि कोचिंग के नोट्स बढ़िया हैं, तो कोचिंग के नोट्स यू कैन ऑर्डर फ्रॉम ओल्ड राजेंद्र नगर न्यू दिल्ली, उसके कोचिंग इंस्टीट्यूट, ये फोटोस्टैट शॉप्स हैं, सब फोटोस्टैट शॉप्स पे सभी कोचिंग इंस्टीट्यूट्स जो कि बहुत फेमस हैं, जो प्रोमिनेंट हैं, जिनके आपने नाम भी सुने होंगे। मैं यहाँ पे कोई नाम डेलिब्रेटली नहीं लूँगा, बिकॉज आई एम नॉट हेयर टू प्रमोट एनी कोचिंग इंस्टीट्यूट। उन कोचिंग इंस्टीट्यूट्स के सभी के नोट्स यहाँ की फोटोस्टैट शॉप्स पे अवेलेबल रहते हैं। अगर आप इस, इफ़ यू कैन कम अक्रॉस दिस वीडियो, देन आई थिंक यू कैन सर्च फॉर फोटोस्टैट शॉप्स इन एट ऑन द गूगल, फोटोस्टैट शॉप्स इन ओल्ड राजेंद्र नगर, सिंपली इसे सर्च करें, उनके आपको फ़ोन नंबर्स मिल जाएंगे। वो स्पेशल प्रोफेशनल सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं, आप उन्हें अपना एड्रेस प्रोवाइड करिए, उनके अकाउंट में 500, 1000 रुपये जितने के भी नोट्स हैं वो डलवाइए। 2 लाख रुपए भी किसी कोचिंग इंस्टीट्यूट को आप देंगे ही, इससे बढ़िया है कि किसी फोटोस्टैट शॉप वाले के अकाउंट में अगर आप 1-2 हज़ार डिपॉजिट कराते हैं, चेक इट वंस वेदर दी जेरोक्स्ड नोट्स आर रीचिंग यू और नॉट। आई एम नॉट नेमिंग दी फोटोस्टैट शॉप्स विच आर यू नो प्रोवाइडिंग सच सर्विसेज, यू कैन सर्च देम ऑन योर ओन। दूसरा क्वेश्चन ये आता है कि कहाँ से शुरू करें कोचिंग, कहाँ से शुरू करें तैयारी। एनसीईआरटी बुक्स हैं, यू कैन रीड 1 or 2 एनसीईआरटी बुक्स फॉर एवरी सब्जेक्ट, लाइक पॉलिटी की है, इकोनॉमी की, इंडियन इकोनॉमी की है, इसकी सोशियोलॉजी की, +1 and +2 की, 11th 12th स्टैंडर्ड की, सीबीएसई की बुक्स एनसीईआरटी की वेबसाइट पे अवेलेबल रहती हैं। वो सारी बुक्स एंशियंट हिस्ट्री के आप रीड कर लें। अगर आपको लगे कि 6th की एनसीईआरटी का लेवल लो है आपकी ग्रास्पिंग पावर के अकॉर्डिंग, देन यू कैन स्विच टू डायरेक्टली 11th और 12th की एनसीईआरटी ज्योग्राफी की। अगर रेफरेंस बुक्स के लिए कोई आपको हेल्प चाहिए, तो आई हैव क्रिएटेड अनदर वीडियो, रेफरेंस बुक्स फॉर जनरल स्टडीज पेपर 1, 2, 3, 4 रिस्पेक्टिवली, फॉर ऑल दीज पेपर 4 पेपर्स ऑफ जीएस, जो कि आपको जो भी रेफरेंस बुक्स चाहिए उनका मैं एक सेपरेट वीडियो मैंने तैयार किया है, दैट यू कैन वॉच 5-6 मिनट्स का। ये एनसीईआरटी से आप स्टार्ट कर सकते हैं। डिपेंडिंग अपॉन योर ग्रास्पिंग पावर यू कैन स्विच टू अदर बुक्स, रेफरेंस बुक्स जो कि प्रोमिनेंट थिंकर्स हैं, जैसे कि ज्योग्राफी में खुल्लर की बुक कही जाती है और सविंदर सिंह फिजिकल ज्योग्राफी के लिए कही जाती है, यू कैन रीड दोज बुक्स। और ये वेदर यू वॉन्ट टू प्रिपेयर फॉर यू पी एस सी इन कॉलेज, कॉलेज एज आपके ग्रेजुएशन के, दैट इज़ द बेस्ट फेज टू प्रिपेयर फॉर दिस एग्जाम, उस पर भी एक सब्जेक्टिव ओपिनियन है। अगर आप ये वीडियो कॉलेज टाइम पे ही देख रहे हैं, तो बेसिकली थोड़ा सा इसके बारे में जानना शुरू करिए। इफ़ यू फाइंड इट इंटरेस्टिंग, यू देयर एंड देन इटसेल्फ यू कैन स्टार्ट प्रिपेयरिंग फॉर इट। और कैन यू प्रिपेयर फ्रॉम योर होम, वो क्वेश्चन भी उसमें आंसर हो गया है, येस। ऑल यू हैव टू डू इज रेफर टू दोज वेबसाइट्स विच हेल्प यू इन प्रिपेयरिंग फॉर यू पी एस सी आई ए एस एग्जामिनेशन। वन यूट्यूब वीडियोज, वन सोर्स इज माइन यूट्यूब चैनल, यू कैन रेफर टू इट पीरियोडिकली। डू यू रियली नीड टू कम टू दिल्ली, मुझे ऐसा नहीं लगता है कि दिल्ली में आने की कुछ नीड है स्पेसिफिकली, जस्ट फॉर कोचिंग पर्पसेज। यू विल टेक अ लॉट ऑफ पेन, उसके एंड में वेदर यू विल गेन और नॉट टाइम विल टेल। सो द ओनली थिंग इज इफ यू हैव मनी यू विल नेवर बी सेटिस्फाइड सिटिंग एट होम, यू वुड कम वॉन्ट टू कम हेयर, सो डिसाइड अकॉर्डिंगली। इफ यू हैव अ लॉट ऑफ टाइम यू विल अगेन कम ओवर हेयर एंड यू नो एक्सपीरियंस इट फॉर योरसेल्फ। डू यू नीड टू रिजाइन योर जॉब, अगेन फर्स्ट और सेकेंड क्वेश्चन में ही आंसर हो जाता है कि जॉब रिजाइन करना बेसिकली टाइम कंस्ट्रेंट के देखते हुए, यू पी एस सी इज प्रिपरेशन, दिस आई ए एस प्रिपरेशन इज क्वाइट डिमांडिंग, बट मैनी आर टॉपर्स इन द प्रीवियस ईयर्स, वट दे हैव डन इज दे फर्स्ट क्लियर द प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन एंड देन दे रिजाइन देयर जॉब टू फोकस ऑन मेन्स प्रिपरेशन विच इज़ यू नो मोर डिमांडिंग। 4 महीने का जो प्रिलिम्स और मेन्स के बीच में गैप होता है, दैट इज़ क्वाइट सफिशियंट, एंड देर आर टॉपर्स इवन दोज हैव क्लियर इन द पास्ट, सिक्योरिंग रैंक्स लाइक 13-14 आउट ऑफ यू नो 900 पीपल हु क्लियर यू पी एस सी, दे डिड नॉट इवन रिजाइन देयर जॉब, दे टुक जस्ट 1 मंथ लीव।
So that again is a subjective thing. Evernote or other web note makers hai, which help you prepare notes while sitting in office, depending upon what kind of job you have, whether the job is strenuous or not. If it is a free will kind of boss you have, you can prepare while in your office as well. So जॉब का भी एक सब्जेक्टिव डिसीजन है, डिपेंडिंग अपॉन वट काइंड ऑफ प्रेशर टेकर एज अ पर्सन यू आर. सो दिस वॉज ऑल फॉर वेदर यू शुड टेक कोचिंग फॉर UPSC और नॉट. थैंक यू. इफ़ यू लाइक माई वीडियो प्लीज मैंशन इट इन योर कमेंट्स सेक्शन बिलो माई वीडियो ऑन YouTube. थैंक यू.